तो गाइज़ ये रही अपनी ड्यूक 200 और मैं इसका आज बहुत कमाल का फ़ीचर आपको दिखाने वाला हूँ। ज़्यादातर लोगों को पता होगा बट काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होगा। तो इसमें बहुत अच्छा एक फ़ीचर है, वो है वन टच स्टार्ट करके। तो इसको मैं बस देखिएगा, इसको सिर्फ मैं ये किया, देखो अपने आप स्टार्ट हुई ना गाड़ी। तो ये बहुत बढ़िया फ़ीचर है इसका। मैं एक बार आपको और करके दिखाता हूँ। ये देखो, बस इसको दबा के नहीं रखना है आपको एक बार दबाना है और गाड़ी अपने आप स्टार्ट हो जाएगी। बहुत बढ़िया फ़ीचर है। आपको कैसा लगा कमेंट्स में बताना।